एक छोटे से सुंदर गांव में, जहां चारों तरफ हरे भरे खेत, पेड़ों की छांव और मिट्टी की खुशबू थी, वहां एक कुत्ता रहता था। उसका नाम था शेरू। शेरू कोई आम कुत्ता नहीं था, वो पूरे गांव का रखवाला था। शेरू बचपन में बहुत कमजोर और बीमार था। जब वो छोटा सा पिल्ला था तो लोग उसे देखकर कहते थे, ये तो ज्यादा दिन नहीं जी पाएगा। लेकिन गांव के एक बुजुर्ग किसान रामू काका को उस पर दया आ गई। उन्होंने शेरू को अपने घर ले जाकर उसकी देखभाल शुरू की। रामू काका उसे रोज दूध पिलाते, उसे अपने हाथों से खिलाते और कहते, तू बड़ा होकर बहुत बहादुर बनेगा शेरू। कुछ ही महीनों में शेरू पूरे गांव में घूमने लगा। वो हर घर के बाहर बैठता, बच्चों के साथ खेलता और रात को पूरी गांव की पहरेदारी करता। अगर कोई अजनबी गांव में आता तो शेरू सबसे पहले भौंककर सबको सतर्क कर देता। गांव के लोग अब उसे सिर्फ कुत्ता नहीं बल्कि अपना रक्षक मानने लगे थे। एक रात की बात है, चारों तरफ सन्नाटा था। हवा धीरे धीरे चल रही थी। गांव के लोग गहरी नींद में सो रहे थे। तभी शेरू को कुछ अजीब सा महसूस हुआ। उसने देखा कि कुछ संदिग्ध लोग गांव के बाहर झाड़ियों में छुपे हुए हैं। वे चोर थी जो गांव में चोरी करने आई थी। शेरू तुरंत समझ गया कि खतरा बड़ा है। शेरू जोर जोर से भौंकने लगा, भौं भौं भौं। उसकी आवाज पूरे गांव में गूंज उठी। चोर घबरा गए, लेकिन उन्होंने शेरू को डराने की कोशिश की। उन्होंने पत्थर फेंके, लेकिन शेरू पीछे नहीं हटा। वो और तेज भौंकने लगा और चोरों की तरफ दौड़ पड़ा। शेरू की आवाज सुनकर रामू काका उठ गए। उन्होंने तुरंत गांव वालों को आवाज दी, उठो, कोई खतरा है। धीरे धीरे पूरे गांव के लोग लाठी लेकर बाहर आ गए। जब चोरों ने इतने सारे लोगों को आते देखा तो वे डरकर भाग गए। उस दिन शेरू ने अकेले ही पूरे गांव को बचा लिया। गांव वाले बहुत खुश हुए। सबने शेरू को घेर लिया और उसे प्यार करने लगे। रामू काका की आंखों में आंसू थे। उन्होंने शेरू को गले लगाकर कहा, आज तूने साबित कर दिया कि तू सिर्फ कुत्ता नहीं, हमारा सच्चा रखवाला है। दिन, महीने और साल बीतते गए। शेरू अब बूढ़ा होने लगा था। उसकी चाल धीमी हो गई थी, लेकिन उसकी वफादारी और प्यार वही था। वो अब भी हर रात गांव के चक्कर लगाता था। एक दिन शेरू बहुत बीमार पड़ गया। रामू काका उसके पास बैठे थे। उन्होंने उसका सिर सहलाया और कहा, तूने अपना फर्ज बहुत अच्छे से निभाया दोस्त। शेरू ने धीरे से अपनी आंखें बंद कर लीं। पूरा गांव दुखी हो गया। गांव वालों ने मिलकर शेरू के लिए एक छोटा सा स्मारक बनाया। उस पर लिखा था, शेरू हमारे गांव का सच्चा रखवाला। आज भी जब गांव के बच्चे उस स्मारक के पास खेलते हैं तो उन्हें शेरू की बहादुरी की कहानी सुनाई जाती है।